नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विथ रेस में। दोस्तों आज इस वीडियो में देखेंगे लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में। दोस्तों ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रहा है कि प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट जल्द होने वाला है। रेलवे की अंतिम चरण की परीक्षा जल्द शुरू होगी और बिहार बोर्ड के 2.18 लाख ग्रेड से हुए पास। देख सकते हैं एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। देखते हैं पूरी न्यूज़ क्या है। दोस्तों ये न्यूज़ हिंदुस्तान समाचार पत्र में पटना से प्रकाशित किया गया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे रेलवे की अंतिम चरण की परीक्षा जल्द होगी। पटना रेलवे भर्ती बोर्ड एनटीपीसी भर्ती परीक्षा के छठे चरण की परीक्षा की तिथि जल्द घोषित किया जाएगा। आरआरबी ने परीक्षा की तिथि 1 से 8 अप्रैल के बीच तय की थी। अब परीक्षा अपने जून की आरआरबी वेबसाइट पर नियमित चेक करते रहें, कभी भी परीक्षा की तिथि जारी किया जा सकता है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ बता रहा जाए कि जल्द से जल्द आपका परीक्षा का डेट जारी किया जाएगा। एनटीपीसी छठे चरण की परीक्षा का आयोजन 1, 3, 5, 6, 7, 8 अप्रैल 2021 को होना था। इसमें करीब 6 लाख अभ्यर्थी भाग लेंगे। आरआरबी एनटीपीसी के छठे चरण के संबंध में जानकारी अभ्यर्थियों को ईमेल पर भेजी जाएगी। तो देख सकते हैं कि जो आरआरबी एनटीपीसी सीबीटी 1 के 7th फेज का एग्ज़ाम जो बचा हुआ था उनका एग्ज़ाम जल्द ही शुरू होने वाला है। और दोस्तों बता दें कि इसके तुरंत बाद आरआरबी ग्रुप डी का परीक्षा लिया जाएगा। अब अगली न्यूज़ देखते हैं। प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट जल्द। बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी ने प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता मुख्य परीक्षा 2014 के सफल अभ्यर्थियों के लिए टाइपिंग टेस्ट आयोजन जल्द किया जाएगा। इस संबंध में बीएसएससी ने शुक्रवार को अहम नोटिस जारी किया है। प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा में योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा का आयोजन जल्द कराया जाएगा। साथ ही आयोग ने टाइपिंग टेस्ट, शॉर्ट हैंड, टंकन आशुलेखन से जुड़े कुछ निर्देश भी अभ्यर्थियों को दिया है। इन बातों पर देना होगा ध्यान। हिंदी और अंग्रेजी का टाइपिंग टेस्ट कंप्यूटर पर लिया जाएगा। हिंदी टंकन जांच परीक्षा मंगल फॉन्ट के रिमिंगटन गेल कीबोर्ड लेआउट का प्रयोग किया जाएगा और अंग्रेजी टाइपिंग में टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा। तो देख सकते हैं जो छात्रों के बीच में जो कन्फ्यूजन था कि आयोग किस फॉन्ट पे टाइपिंग टेस्ट लेगी, आयोग ने इस कन्फ्यूजन को दूर किया है और उन्होंने साफ साफ बताया है कि जो हिंदी का जो टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा वो मंगल फॉन्ट के रिमिंगटन जेल पे लिया जाएगा और अंग्रेजी टाइपिंग टेस्ट टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट का प्रयोग किया जाएगा। और दोस्तों बता दें कि जो इसमें टाइपिंग का स्पीड रखा गया है, जो हिंदी में 30 वर्ड प्रति मिनट रखा गया है और इंग्लिश में 35 वर्ड प्रति मिनट रखा गया है। इंग्लिश में 35 वर्ड प्रति मिनट रखा गया है। और ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के ये नोटिस को देख सकते हैं। अब नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। बिहार बोर्ड के 2.18 लाख ग्रेड से पास। यहाँ देख सकते हैं कंपार्टमेंटल बिहार बोर्ड ने मैट्रिक और इंटर कंपार्टमेंटल के 2,18,000 अभ्यर्थियों को ग्रेस अंक दे करके पास कर दिया है। वे छात्र 1 या 2 विषय में अनुत्तीर्ण हो गए थे। बोर्ड की ओर से ग्रेस अंक देने से इंटर 97,474 और मैट्रिक 1,21,316 अभ्यर्थियों को फायदा हुआ है। इसकी जानकारी शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने शुक्रवार को दी। उन्होंने बताया कि कंपार्टमेंटल की परीक्षा कोविड-19 के कारण अभी संभव नहीं हो पा रही है। अगर 2-3 महीने बाद कंपार्टमेंटल परीक्षा ली जाएगी तो रिजल्ट अक्टूबर तक आ पाएगा। इससे छात्रों का भविष्य खराब हो जाएगा। इस कारण मैट्रिक और इंटर में ऐसे छात्र जो 1 या 2 विषयों में फेल हो गए थे उन्हें अतिरिक्त ग्रेस अंक देकर पास किया गया है। शनिवार से देख सकेंगे अपना रिजल्ट। तो दोस्तों यहाँ पर शनिवार से इसका आप रिजल्ट भी देख सकते हैं। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने घोषणा के बाद बिहार बोर्ड ने ऐसे छात्रों का रिजल्ट तैयार कर लिया है। बिहार बोर्ड की वेबसाइट रिजल्ट biharboardonline.com पर शनिवार को डाला जाएगा। इसके बाद छात्र रिजल्ट देख सकेंगे। शिक्षा मंत्री की घोषणा के समय अपर मुख्य सचिव संजय कुमार और बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर भी मौजूद थे। तो देख सकते एक बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, क्योंकि कोरोना के कारण बहुत से ऐसे अभ्यर्थी थे जो अच्छी से तैयारी नहीं कर रहे हैं और 1 से 2 विषयों में वो फेल हो गए थे। उनको ग्रेस मार्क्स दे करके उनको पास किया गया है। और यहाँ देख सकते हैं
इंटर व मैट्रिक को बड़ा उत्तीर्ण का प्रतिशत। इंटर परीक्षा में 10,48,446 और 78.26% परीक्षार्थियों को उत्तीर्ण हुए थे, लेकिन एक या दो विषय में फेल छात्रों को ग्रेस अंक देकर बाद में उत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या 11,46,320 हो गई है। इससे उत्तीर्णता का प्रतिशत 85.53% हो गया है। वहीं मैट्रिक में 15,54,171 में 12,93,054 परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए थे, लेकिन एक या दो विषय में ग्रेस अंक देने के बाद 14,14,370 परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए हैं। इससे मैट्रिक में उत्तीर्णता का प्रतिशत 85.50 हो गया है। ज्ञात हो कि इंटर में 13,40,267 और मैट्रिक में 15,54,171 परीक्षार्थी शामिल हुए थे। तो देख सकते हैं एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। वहाँ भी देख सकते ऊपर में 1,21,316 छात्र मैट्रिक में पास जो कि एक या दो विषय में फेल थी, और इंटर में 97,474 छात्र इंटर में पास जो एक या दो विषय में फेल थी। तो देख सकते हैं एक बहुत बड़ी खबर है और बिहार के सरकार के द्वारा एक बहुत ही बड़ी फैसला लिया गया है। तो दोस्तों जो एक या दो विषय में जिनका क्रॉस लगा हुआ था वो उनको अब पास कर दिया गया है, और आप अपना रिजल्ट शनिवार को आप ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कर दें, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि मैं जॉब से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट डेली अपडेट करता हूँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।